Namaste to all Teresa Children Academy Senior Secondary School. Today we will discuss Inside the Haveli novel by Rama Mehta. About the author, Rama Mehta was born in Nainital in India 1923. She had her education in Nainital and did her post graduation in philosophy from Delhi University. She is the first woman to be appointed to the prestigious Indian Foreign Service. Rama Mehta was forced to resign her position as a diplomat when she married Jagat Mehta. And her book Inside the Haveli awarded Sahitya Academy Award. Her death in 1978. There are other works of Rama Mehta: Ramu, A Story of India 1966, The Life of Keshav 1969, The Western Educated Hindu Women 1970, The Hindu Divorced Woman 1975. Now I am telling you about the character of Inside the Haveli. This is a novel autobiographical, and inside the Haveli we can see the main character of Geeta. The whole story revolves around the Geeta, and Rama Mehta's personal life also like Geeta's life. Like Geeta, Rama Mehta has been an open-minded Western educated girl. With her residence in Udaipur, she present a wild picture of a tradition-bound haveli in Udaipur named Jeevan Nivas, in which she herself and experienced the traditional atmosphere of Udaipur, the family home of Jagat Mehta. Geeta's journey and adjustment among the people and tradition of the haveli bears a lot of resemblance to the Mehta's personal life. That's why it is an autobiographical novel. Rama Mehta present her experience of Rajasthani culture and lifestyle through her characters. Geeta. Geeta is the central character. The whole story revolves around Geeta. She is Ajay Singh's wife. She is an educated and vivacious Bombay girl who is conscious of the tradition and customs of the Haveli, many of which she doesn't like. Initially, there is an inner struggle seen in her against the traditions of the Haveli, but gradually the love, care and concern she experiences makes her appreciate and accept the life in the traditions-bound Haveli. Bond Haveli, she adjusts herself to it and finally becomes its mistress. तो ये गीता है जो एक मुंबई में पढ़ी, बॉम्बे की पढ़ी हुई मॉडर्न लड़की है, बट अजय सिंह के साथ शादी करने के बाद ये उदयपुर में आ जाती है और वहाँ पे जो हवेली थी उसके अंदर इसको इनर स्ट्रगल बहुत ही सहन करना होता है क्योंकि वहाँ पे पर्दा पड़ता थी. बट आफ्टर सम टाइम सी नोटिस एवरी वन लव्स टू हर, सो दैट्स वाई सी चेंज हर मैंटालिटी एंड सी एक्सेप्ट एंड एडजस्ट to herself in the haveli, and finally she becomes its mistress. Number second, Ajay Singh. Ajay Singh is the only son of Bhagwat Singh. He is educated and deputed as the head of the Department of Physics in Udaipur University. He is a man of impressive personality who marries Geeta, a girl from a modern family of Bombay. Geeta is a companion to him, and he too understand that the life in the Haveli is oppressive for her. She has great attachment with his parents and his birthplace. He is a strong man with a pure and simple heart. Number third, Bhagwat Singh. Bhagwat Singh is the owner of the Haveli, and Haveli's name is Jeevan Nivas, and the son of Sangram Singh, who was a well-known minister in the court of Maharana of Udaipur. He is a man of dignity and faith. He is father of Ajay Singh and grandfather of Vijay and Vikram. Vijay and Vikram, so mother is a Geeta. He bears a deep understanding of progressive ideas around him, and he is the master and the decision-making authority in the Haveli. I'm talking about Bhagwat Singh.
कमरानिसा, कमरानिसा इज भागवत सिंह्स वाइफ एंड गीता मदर इन लॉ. सी इज द मिस्ट्रेस ऑफ द हवेली हु थ्रू आउट हर लाइफ प्रिजर्व द ग्लोरी कस्टम्स एंड ट्रेडिशन ऑफ द हवेली. सी इज अ स्ट्रॉन्ग वुमन ऑफ ग्रेट अंडरस्टैंडिंग विद अ सॉफ्ट एंड मदरली हर्ट फॉर एवरी मीट एंड डियर चिल्ड्रन. सी लव्स गीता एंड टीच हर एवरीथिंग अबाउट द हवेली. संग्राम सिंह, ही वॉज द फादर ऑफ भागवत सिंह जी एंड ग्रैंड फादर ऑफ अजय सिंह. ही वॉज अ मिनिस्टर इन द कोर्ट ऑफ द राणा ऑफ उदयपुर एंड ही वॉज कंसिडर्ड अ ज्वेल इन द कोर्ट. यानी कि इनको क्या माना जाता है, उदयपुर में जो राणा का दरबार है उसके अंदर उसका रत्न माना जाता है. हिज वाइफ इज अ भाभासा. गोपाल सिंह इज द ब्रदर ऑफ कमरानिसा हु इज इल एंड प्रिजन इन द डिस्प्यूट ऑफ प्रॉपर्टी अमंग हिज थ्री सन्स. हिज सिस्टर सॉल्व्स द प्रॉब्लम. एंड हु इज द सिस्टर ऑफ गोपाल सिंह? कमरानिसा. विजय बाईसा, विजय इज द डॉटर ऑफ अजय सिंह एंड गीता. सी इज लविंग एंड केयरिंग चाइल्ड एंड डियर टू एवरी वन इन द हवेली. विक्रम, विक्रम इज द सन ऑफ अजय सिंह एंड गीता. नंदूबाईसा, नंदूबाईसा इज गीता's aunt in law and Bhagwat Singh's sister. She visits the haveli often. कांताबाईसा, कांताबाईसा इज Bhagwat Singh's widow niece. She always appears in the haveli. मांझीबाईसा इज अ क्लोज रिलेटिव ऑफ भगत सिंह. परी, परी इज द ओल्डेस्ट एंड द मोस्ट सीनियर मेट इन द हवेली. सी इज हार्ड वर्किंग, टैक्टफुल एंड डिवोटेड. सी हैज सर्व्ड द हवेली इन फॉर 45 ईयर एंड हैज एस्टेब्लिश्ड अ स्पेशल प्लेस फॉर हर सेल्फ इन द फैमिली. एवरी वन रिस्पेक्ट हर. गीता ऑलवेज डस्ट हर फिट. सी इज द पर्सनल अटेंडेंट ऑफ कमरानिसा एंड इज सीन इन्वॉल्व इन एवरी अफेयर ऑफ द हवेली. सरजू, सरजू इज अ मिडवाइफ हु अपियर्स एट द टाइम ऑफ बर्थ ऑफ लक्ष्मीज डॉटर. बच्चों, मिडवाइफ का मतलब है दो दाई होती है जो बच्चों को डिलीवरी कराने में जो हेल्प करती है. और लक्ष्मी कौन है? लक्ष्मी यहाँ पे एक मैड का नाम है. उसकी डॉटर, लक्ष्मी की जब डिलीवरी होती है तब ये सरजू जो दाई है यही करवाती हैं. धापू, धापू इज़ अ मैड फॉर स्मॉल टास्क. सी इज गीताज चीफ मैड. अभी यहाँ पे गीता की जो मदर इन लो है कमरानिसा, उनकी चीफ मेट बताया गया है परी को, और धापू है जो वो किसकी है, पर्सनल मेट गीता की. एंड सी इज हर फ्रेंड एंड गाइड. सी टेल्स हर एवरीथिंग अबाउट द हवेली. धापू इज स्मॉल बिल्ट, प्रिटी, क्वाइट इंटेलिजेंट एंड क्लेवर. गीता फील्स एट इज विद हर. गीता को इसके साथ रहना बहुत अच्छा लगता है. ख्याली, ख्याली इज अ कुक. ही इज कंपैरेटिवली रिच एंड लैंड्स मनी एट हाई इंटरेस्ट टू अदर सर्वेंट्स ऑफ द हवेली. ही इज प्राउड, स्ट्रांग हार्टेड एंड इंटेलिजेंट. ख्याली एक कुक है जो क्या करता है, बाकी जो यहाँ के सर्वेंट हैं उनको क्या देता है, उनको हाई इंटरेस्ट, ज़्यादा ब्याज पे पैसे देता है. लक्ष्मी इज अ मैड सर्वेंट एज ही इज अनफेयरली अक्यूज्ड ऑफ अडल्ट्री बाय हर हस्बैंड. सीता, सीता इज द डॉटर ऑफ लक्ष्मी एंड गंगाराम, गंगाराम इज हस्बैंड ऑफ लक्ष्मी एंड फादर ऑफ सीता. गोपीबाई, देर आर सम सर्वेंट्स, गोपीबाई, चंपा, भटियानी जी, अदर मेड सर्वेंट. अर्जुन, अर्जुन इज अ फॉर्चून टेलर नोन एज भोपाजी. ही इज अ ग्रीडी मैन हु बाय प्रिडिक्टिंग एवरीथिंग शोज एज इफ ही हैज सम सुपरनेचुरल पावर. भविष्यवाणी करता रहता है ये और अपने आप को ऐसा दिखाता है जैसे इसको हर चीज़, इसके पास कोई सुपरनेचुरल पावर है. दौलत सिंह, दौलत सिंह इज अ हाईली डिग्निफाइड नोबल मैन इन उदयपुर. ही इज द ओनर ऑफ द बिगेस्ट हवेली इन द सिटी. ही कीप्स द हवेली इन वेरी गुड कंडीशन. दौलत सिंह वांट्स टू मैरी हिज सन वीर सिंह टू गीताज डॉटर विजय. हिज वाइफ विजिटेड द हवेली ऑन मैनी ओकेजन्स. दे आर सम करेक्टर्स इन द नोवल.
inside the haveli. Now I'm talking about plot. Summary of the novel. The novel present the story of Geeta, an educated, lively and spontaneous Bombay girl who enters the haveli as the bride of Ajay Singh. As I told you, she is the wife of Ajay Singh. Geeta finds it hard to adjust, adapt herself to rigorous and conventional way of the haveli. Geeta है जो यहाँ पे after marriage सीखे और उसके लिए adjust होना यहाँ पर बहुत मुश्किल हो जाता है क्योंकि यहाँ पे रहने का तरीका बिल्कुल traditional था, घूंघट में रहना, और she was an educated and modern girl in which वुमन ऑब्जर्व्ड पर्दा. यहाँ पे क्या था, जो औरतें हैं उनको क्या है, पर्दे में रहना होता था. गीता फाइंड्स हर सेल्फ इंट्रैप्ड एंड इन केजेस इन वास्ट हवेली. वो अपने आप को क्या पाती है, जैसे एक पिंजरे के अंदर बंद हो गई है. इन सर्किल ऑल द टाइम बाय वुमन, और उसके आसपास हमेशा क्या थी, औरतें हैं जो उसको घेरे हुए रखती थी. सी इज कंडेम्ड टू अ लाइफ ऑफ सेल्फ डिनायल, आइसोलेशन एंड अटर डिस्ट्रेस. तो उसको क्या लगता है कि उसको अंदर से अकेलापन लगता है और उसका मन नहीं लगता है वहाँ पे. वो अपने आप को ऐसे लगता है जैसे उसको किसी ने यहाँ पे क्या कर लिया है, उसकी आत्मा है जो उसको किसी ने पनिश कर दिया हो. ड्यू टू द फॉल्ट फाइंडिंग नेचर ऑफ हर मदर इन लॉ एंड अदर वुमेन इन द हवेली. बट उसको सभी उसको लव करते थे बहुत ज़्यादा. गीता बिंग एन इंडिपेंडेंट वुमेन इनिशियली स्ट्रगल्स टू मेंटेन हर individuality in the traditional world of the haveli, but gradually start to admire its tradition and accept the warm affection of the love. This is novel balanced modern and traditions life. She balanced. Geeta's progressive thought helped to obtain two important approval from the conservative family of her husband. And what was two important approval? These approval are the right of the girl to education of her class and the right of the mother to have a say in the marriage of her daughter. यानी कि एक तो क्या है कि किसी भी जाति के कोई भी वर्ग के इंसान हो उनको अधिकार होगा स्टडी करने का लड़कियों को, और दूसरा क्या था, वो अपनी हवेली के अंदर ही स्कूल खोल लेती है. और दूसरा ये था किसी भी लड़की की शादी करने से पहले उसकी मदर को अधिकार दिया जाएगा कि वो इस शादी के लिए रेडी है या नहीं, मदर की परमिशन ली जाएगी. दिस वॉज टू प्रिवेंट चाइल्ड मैरिज विच हैज़ अ हाई अप्रूवल ऑफ सोसाइटी. गीता अडॉप्टेबिलिटी, compromise and forbearance help to resolve the conflict between tradition and modernity. The concern and care of her husband and relative also help her to quiet the all things. Geeta appreciates the life in the haveli, adjusts herself to it and become its mistress. तो वो क्या करती है गीता, स्टार्टिंग में जब आती है वो मॉडर्न गर्ल थी, लेकिन जब वो यहाँ के लोगों का अफेक्शन देखा अपने लिए तो यहाँ पर एडजस्ट हो जाती है. और जब उसकी बच्ची की शादी के लिए दौलत सिंह के बेटे वीर सिंह के लिए जब ऑफर आता है तो उसकी बेटी 13 साल की थी, तो वो स्ट्रिक्टली मना कर देती है कि मैं मेरी बेटी को पढ़ाने से पहले शादी नहीं करूँगी. इसका विरोध करती है और उसके फादर भी इसमें उसका साथ देते हैं. और दूसरा, उनकी जो लक्ष्मी मैंने बताया आपको, उनकी जो नौकरानी थी, उसकी बेटी सीता को जब फर्स्ट टाइम पढ़ाया गया तो वही लेडीज़ें जो गीता की रिस्पेक्ट करती थी वो सब उसके अगेंस्ट हो जाती हैं कि नौकरों का काम पढ़ने का नहीं होता है, नौकरों का काम हमेशा यहाँ पे हवेली के अंदर सेवा करने का ही होता है. तो इसके भी खिलाफ़ जब गीता खड़ी हो जाती है तब भी उसके गीता का हस्बैंड और उसका जो फादर इन लॉ था वो उसका साथ देते हैं. तो इस तरह से गीता ने हवेली के अंदर रहकर ही हवेली में जो ट्रेडिशनल जो रॉन्ग थिंग्स थी उनको चेंज करने का सोचा और वो कर सकी इसके अंदर. तो दिस इज स्टोरी बैलेंस्ड बिटवीन ट्रेडिशन एंड मॉडर्निटी एंड इट इज़ रिलेटेड टू पर्सनल लाइफ ऑफ रमा मेहता, दैट्स व्हाई इट इज़ अ ऑटोबायोग्राफिकल नॉवल. आई होप यू ऑल अंडरस्टैंड.